गाइस इन भाई साहब से तो आप लोग मिल ही चुके हो जो चॉकलेट की मदद से दुनिया की कोई भी चीज़ को आसानी से बना लेती है। लेकिन आज क्या हुआ, इन भाई साहब का गर्लफ्रेंड ने इन्हें खतरनाक सा चैलेंज दे दिया। और चैलेंज ये था कि चॉकलेट की मदद से तुम्हें तो बहुत सारे बार्ट एनिमल कार बना सके हो, लेकिन आज चॉकलेट की मदद से एक लैंटर्न को बना दिखाओ। तो क्या हुआ, भाई साहब ने चैलेंज एक्सेप्ट कर लिया और बहुत सारे चॉकलेट पिघला के लैंटर्न बनाने का काम स्टार्ट किया। और ट्रस्ट में दोस्तों, ऐसा चॉकलेट की लैंटर्न आप लोग कभी नहीं देखा। और इस आर्ट को बनाने में इन भाई साहब को पूरा एक दिन का टाइम लगा है। तो इसी चीज़ का आप लोग समझ सकते हो आज का आर्ट कितना ऑसम लगने वाला है। लेकिन इससे देखने से पहले इस शॉट को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना। और गाइस आप लोग कहाँ से हो कमेंट करके ज़रूर बताना। तो फाइनली हमारा चॉकलेट की लैंटर्न बनकर रेडी हुआ है। और गाइस आप लोग चाहो तो इस लैंटर्न को खा भी सकते हो।